हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद जैन और आप देख रहे हैं बर्ड्स हेल्प एंड ब्रीडिंग टिप्स। तो आज आए हैं संडे बर्ड मार्केट में। आप देख सकते हैं रश जो है काफ़ी है और प्राइस वगैरह भी बता दूंगा, तो वीडियो एंड तक देखिएगा। वीडियो के एंड में जाल वालों के प्राइस होंगे। तो चलें शुरू करते हैं। क्या मांग रहे हैं पट्टों के? 300 रुपये। 300 रुपये। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ से कुछ दुकानें तोड़ दी गई हैं। ये फ़िश एक्वेरियम वाली दुकान थी, तो यहाँ से कुछ तोड़ दी गई हैं और बाकी ये फ़िश एक्वेरियम वाली दुकान है। बाकी आगे से भी बहुत कुछ तोड़ा है। बस उम्मीद है कि बर्ड्स वाले जो है अपना ये जो है बाज़ार ना हटाएं। बाकी खैर है। क्या मांग रहे कनेरी के? यार मैं मांग रहा हूँ 12,000 दे। 12,000। ब्रीडर पे लगा हुआ है, ब्रीड कर रहा है। तो इनको भी तोतों की तरह 100 फूट दी जाती है। हाँ, खाती तो एक कंगनी है। हाँ, मिक्स दाना खाती हूँ, बारीक वाला। क्या मांग रहे फिशर के? 1100। ब्रीडर पे आ रहे पट्टे हैं। अच्छा, ज़बरदस्त। कितने महीने के? 3 महीने के। और इसके क्या मांग रहे? 800 सिंगल के। जी, पिछली बार भी यही हुआ था, रेट सारे गिरे हुए थे। क्या मांग रहे हैं फिंच के? 600 रुपये। 600 रुपये के दोनों के? मेल है ऊपर फीमेल। और ये वाइट के? ये 2500 रुपये पर पीस है। 2,500 रुपये दाना। किंग है ना ये? किंग एग्जीबिशन का है। और ये ऑरेंज के? इसमें अलग अलग रेट है, 8.5, 5.5। ये मादा है। और सही 1,000 रुपये दाना है। पूरा सेटअप आपका? नंबर मिलेगा आपका? नंबर आप 033-023-2738। 7 नाम है। क्या मांग रहे हैं इसके? 400 रुपये। 400। ज़बरदस्त। इसको चेक करवाएंगे? ट्रैवलिंग गेज है। बेहतरीन। अलावा एक ये वाला गेज है। ज़बरदस्त। अच्छा, वैसे सही है कि तोते वगैरह रखें तो वो खा नहीं सकते इसको ना? इसको ये खा सकते हैं। तोते रखो, लकड़ी ख़राब हो जाती है। हाँ, लकड़ी खा जाते हैं। कुछ अर्से बाद बुरी लगती है, लोहा जंग पकड़ता है। ये जब दिल चाहे बाथरूम में ले जाओ, सर्फ लगा के धो लो, सही बात है। दोबारा चमकीला हो जाए। तो ये पहली बार आया ना आप मार्केट में? ये बस घर में बैठ के बनाया है। अब तस्वीरें और भी हैं मेरे पास, अगर आप लोगे तो मैं आपको व्हाट्सअप कर दूँगा। नंबर देंगे आप अपना? नंबर ले लें। 0300-3722-773। नाम? मोहम्मद वकास। मोहम्मद वकास। क्या मांग रहे बजरी के? बजरी के क्या मांग रहे? ये 700 रुपये। 700 रुपये के पेयर है। और ये फैलो के? 800 रुपये का। 800 रुपये पेयर है। और ये लोटिनो के? 1800 रुपये का पेयर है। पट्टे ने? पत्ते हैं। और वो बसनाटा के? वो 3,000 रुपये का पेयर है। और इसके साथ वाला ये ब्लैक हेड? हाँ, ब्लैक हेड वाला वो 3,000 का है। 3,000 रुपये। और ये 2800 रुपये का पेयर। 2800 रुपये का। ज़बरदस्त। पता नहीं है। वालेकुम। भाई ये क्या चीज़ है? ये रोज़िला है बस। रोज़िला है? हाँ, लोटिनो रोज़िला। लोटिनो रोज़िला।
अच्छा, तो बाहर की है? ये बाहर के। तो ब्रीड वगैरह भी ले रहे हैं आप इससे? हाँ, ब्रीड वगैरह करते हैं। क्या मांग रहे हैं इसके? इसके 25,000 रुपये जोड़े के। 25,000। ब्रीडर पेयर है? ब्रीडर पे नंबर मिलेगा आपका? हाँ, नंबर मिल जाएगा 0300 218 999। नाम? कासिम नाम लगा हुआ है। ये ना रहे, ये माता बेटी ऊपर। अगर हम इनको हैंड टाइम करके बुलवाएं तो बोलेंगे? बोलेंगे कि घर में ही बर्बाद है, बच्चे लेने पे बात है। तो इनको खिलाया क्या जाता है? इनको मिक्स दाना खिलाते हैं। मिक्स दाना? फिशर कॉकटेल वगैरह मिक्स दाना खिलाते हैं। और सॉफ्ट फूड वगैरह? हाँ, बाकी सेब वगैरह खाते हैं, फ्रूट खाते हैं। ओके फ्रेंड, आप ये देख सकते हैं बीच में जो है मलबा पड़ा हुआ है। ये शॉप्स का मलबा है। आप देख सकते हैं कुछ शॉप जो है तोड़ी है। ये देख सकते हैं आप, कुछ शॉप जो है तोड़ी है और कुछ जो है मतलब सही है। तो अभी पता नहीं है कि और शॉप्स टूटेंगी या नहीं टूटेंगी। बाकी मार्केट वगैरह तो बहुत अच्छी लगी है, तो वीडियो एंड तक देखिएगा ज़रूर। क्या मांग रहे कनेरी के? कनेरी की क्या मांग रहे? 3,000 रुपये दाना। 3,000 रुपये दाना। चाहिए तो ले जा। क्या मांग रहे कॉकटेल के? बता दो आप। चीज़ आपकी, आप गैर बोलोगे तो इसके बाद होएगा ना। क्या मांग रहे कॉकटेल के? वाइट जोड़े के 2500 रुपये, गिरे के 2200 रुपये। वाइट के 2500, गिरे के 2200। ब्रीडर है? ब्रीडर जोड़े। क्या मांग रहे हो अल्बिनो के? 5.5। ब्रीडर है? ब्रीडर पे बस ब्रीड। क्या मांग रहे जावा के? जावा के क्या मांग रहे? कौन से? ये ब्लैक वाली के 1800। और ये वाइट के 1600। 1600। और ये ब्राउन वाली के? कौन 2000। कौन 2000। तो ब्रीडर है ना ये सारी? हेलो। क्या मांग रहे हैं अल्बिनो के? 5,500। ब्रीडर पेयर है? लोटिनो पसनाटा है ना? क्या मांग रहे इसके? अच्छा, ये भी? ये क्या मांग रहे इसके? 4500। पट्टे हैं बड़े? 14,000। पट्टे हैं बड़े? पट्टे हैं। क्या मांग रहे करीब के? 3,000। ब्रीडर पेयर है? बस ब्रीड करेंगे। ज़बरदस्त। वो भी बीबी है ये भी। ऑरेंज का क्या मांग रहे? क्या मांग रहे हो इसके? मादी के। कौन सी माटी के? इस मादी के। ऑरेंज के क्या मांग रहे? 2,500 रुपये। और फिशर के? 1,500। फेलो के क्या मांग रहे? फेलो के? हेलो का मारा में ऊपर का भाई 1000 का 2000 का भाई बचना भाई। अच्छा भाई बचना 2000 रुपए दे देना। क्या मांग रहे लोटिनो के? 2600। और अल्बिनो के? ये दे दूंगा 3000। 3,000। वाइट फिशर है ये। अच्छा, वाइट फिशर। दोनों ब्रीडर हैं? फर्स्ट ब्रीड करेंगे अब। ब्रीड करेंगे। ग्रे के क्या मांग रहे? अरे ग्रे का क्या? 60,000। ग्रे के 60,000। ग्रे और इसके? 65,000।
नंबर शेयर करेंगे अपना? 0315 3988 235। नाम है रमीज। क्या मांग रहे हैं इसके? 60,000 एक के। 60,000 महीने का बच्चा है, शॉपिंग पे। अल्लाह अस्सलाम वालेकुम। और दोनों के? दोनों के 1,00,000 और इसके? येलो क्रॉन के ये इसके 1,10,000 पेयर है, लीडर पेयर है। बोलता है नहीं है? जी जी, बोलता भी है। घर के हैं ये। नंबर शेयर करेंगे अपना? 030102018319। नाम? वाजिद। क्या मांग रहे हैं इसके? 1,60,000। 1,60,000 इंशाल्लाह। कौन सा है? मकाओ? मकाओ नहीं, ब्लू में। भाई आज क्या क्या ऑर्डर है? ऑर्डर क्या क्या है? बजरी का ऑर्डर है भाई। क्या ले रहे हैं बजरी? 350 रुपये। 350 रुपये। और हेलो? पहलो भाई 450 रुपये। और बाकी फिशर? 1,000 रुपये पड़ने, 1,200 रुपये पड़े। कॉकटेल? 1,000 रुपये जाना। और बाकी क्या रह गया? लपट 1,500 रुपये जोड़ी पड़े। बस यही ऑर्डर है? यही है। फिंच नहीं ले रहे? नहीं, जैसे फिंच क्या ले रहे हैं? 300 रुपये। 300। तो बढ़ेगा नहीं? बढ़ेगा इसका रेट फिंच का? अभी तो नहीं बढ़ेगा, आगे चल के बढ़ेगा 1-2 महीने बाद। 1-2 महीने बाद?